जी व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा आज फिर हम आपको अपनी वीडियो दिखाएं, जो कि हमारा ये पैरट है और ये बड़ा अच्छा पैरट है। और इसकी ख़ासियत मैंने कहा आपको बताऊं। पहली बात तो ये कि आपको पता है मिट्ठू काटते हैं, और ये मिट्ठू जो है वो काटता नहीं है। अगर मैं इसको बुलाऊंगा मेरा कहना मानेगा। ये देखिए, आजो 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 मिट्ठू, आजो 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 आजो। क्या बात है मिट्ठू भाई। और दूसरी बात ये कि मिट्ठू जो ये हमारा वाला है, ये मिट्ठू में काटता नहीं है, इसकी खासियत है। देखें मिट्ठू भाई, क्या बात है। क्या बात है मिट्ठू भाई, क्या बात है। क्या बात है। आजो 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 आजो। क्या बात है मिट्ठू भाई, मिट्ठू क्या बात है। मिट्टू, मिट्टू क्या बात है। मिट्टू भाई, क्या बात है। क्या बात है मिट्टू भाई। क्या बात है, क्या बात है मिट्टू भाई। मिट्टू क्या बात है, क्या बात है।